Hello guys, welcome back to my channel. This is third video of Nainital Darshan series. आज हमारा नौकोचिताल में है तीसरा दिन और आज हम नौकोचिताल एक्सप्लोर करेंगे। मैं यह वीडियो में बताऊंगी हमने क्या-क्या एक्टिविटीज की थ्रू आउट द डे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारी शुरुआत हुई मॉर्निंग कॉफी से। हमने मस्त ब्रेकफास्ट किया और फिर रिसोर्ट एक्सप्लोर करने लगे। यह है सिटिंग एरिया। दे हैव बॉनफायर एंड बारबेक्यू ऑप्शंस एज वेल। रात को आप बॉनफायर के साथ साथ बारबेक्यू भी कर सकते हो। प्रॉपर्टी काफी स्पेशियस है और डेकोरेशन भी बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से किया है। For rooms, there are number of options available from deluxe to villa. These are some of villas located at the top of resort. ये है रिसोर्ट का डाइनिंग एरिया। You can dine inside as well as outside in the garden. आप नकोचिता लेक का मजा यहाँ से ले सकते हो। Imagine having cup of coffee with your loved ones here. ये नौकोचिताल की प्रॉपर्टी सच में बहुत ही ब्यूटीफुल है। मस्ट विजिट प्रॉपर्टी इन नौकोचिताल। दिस इज नॉट पेड प्रमोशन। द प्रॉपर्टी इज वर्थ एवरी पेनी। फूड इज वेरी यम्मी एंड हॉस्पिटैलिटी इज जस्ट ग्रेट। यू कैन स्पॉट पैराग्लाइडर्स इन द स्काई फ्रॉम हियर। They have used resort space wisely. You'll see flowers everywhere. Being plant lover, I captured few of them. Look at this flower looking like dragon. मुझे इसका नाम नहीं पता है, आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। ये है नौकोचिताल लेक। आप यहाँ पे एक्टिविटीज लाइक पैरासेलिंग, पैराग्लाइडिंग, फिशिंग, रोइंग, पैडलिंग और कायाकिंग कर सकते हो। हमने कायाकिंग की थी। यू कैन फाइंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ बोट्स बेस्ड ऑन योर कंफर्ट। इफ यू आर स्कैर्ड ऑफ वाटर, यू कैन गो ऑन बोटिंग विद शिखारा, a family boat. The best part is we were able to see the clouds in the valley very near to us. The view from the lake was truly amazing. कयाकिंग करने के बाद हमने टाउन एक्सप्लोर किया। काफी क्यूट क्यूट यूरोप स्टाइल में कैफेज बने हुए हैं यहाँ पे। फिर हमने ऑन द वे बैक कमलताल देखा, जो अभी बंद था। ये लोटस के सीजन में बहुत ही सुंदर दिखता है। फिर हम पहुंचे कर्नल कैफे में, विच वॉज राइट नेक्स्ट टू आवर रिसोर्ट। वी हैड गार्लिक ब्रेड एंड कॉफी हियर। और ऐसे ही खत्म हुआ हमारा नौकोचिताल दर्शन। थैंक यू फॉर वॉचिंग।